Japanese, which was the translator said, that's the only way you can write. So today, this little function we are dedicating to the writers who are really the backbone of the film. Of course, we see stars who do a great job. We have the stars here, we have directors here, we have, music people here, but the backbone is really the screenplay. If the screenplay is good, even a bad director cannot make a bad film. But if it's a bad screenplay, the best director, the best actor cannot make a good film. So this is dedicated to the writers today. So my fellow writers, Abhijat Joshi and Raju Hirani on stage to take this further. To introduce to you one of the finest writers in the film industry ever, who's present with us, whose name came before the name of any director or the actor. And I'm referring to Javed Saab, who's, I'm very grateful he's here to represent this idea of a writer. And I like It's a little emotional to be standing here. This film is special for me because the seed of the idea for this film, Vinod told me the day I first met him. It was not to happen for many years, many, many years, more than a decade after that. But he told me about two chess players and the thriller around it. That far back in time. And then we attempted an English language film for 4 years called 64 Squares. And my learning in cinema, in screenwriting, I would say happened through that process of scripting. Vinod was my mentor through that process. And at the end of it, though that film could not happen at that time, it had equipped me, I believe, to be able to write Lagero Munnavai. Because Raju read that script and trusted me, after a few mishaps, I have to admit, but trusted me to write Lagero Munnavai with him. So this film is truly special for me. Only hear about Coppola's and Scorsese's. We do not recognize talents of even greater dimension just because they are close to us. Javed Saab, I cannot tell you how much we have learned from you, and it's a real, real privilege, sir, that I'm able to say that to you in person today. Thank you, sir, for coming. Ek achhi script. Aur teesri baat, ek achhi script. So, I'm happy here today that इस फिल्म से काफी राइटर्स जुड़े हुए हैं. फरहान हिमसेल्फ इज अ राइटर जो इस फिल्म में एक्ट कर रहे हैं. अभिजात विनोद जिन्होंने ये फिल्म लिखी है. और सबसे खुशी की बात है कि जावेद साहब आज यहाँ हम लोगों के बीच हैं, जिन्होंने आई थिंक हिचकॉक कई भी बात है उसको इस खूबसूरती से अपनाया है. यानी मुझे नहीं लगता कि हम एक कामयाब फिल्म कहते हैं, हम एक फिल्म जो ज्यादा बिजनेस करती है कहती है बड़ी सक्सेसफुल फिल्म है. पर मुझे लगता है सक्सेसफुल फिल्म वो होती है जो जहन में घुस जाए. आप देखिए 40 साल पुरानी फिल्में जावेद साहब के, हम आज भी उनके डायलॉग बोलते हैं. मुझे नहीं लगता आई थिंक जावेद साहब ने उस वक्त लिखते हुए सोचा होगा कि कोई 40 साल बाद आज तो हम कहेंगे आज हमारे पास. आई कंप्लीटली अग्री जो अभिजात ने कहा कि हम जब 10 बार अटकते हैं कहीं स्क्रिप्ट में, हम याद करते हैं और सोचते हैं कि जावेद साहब इसको कैसे सॉल्व करते हैं. फिर हम पुरानी फिल्में निकाल के इनकी देखते हैं और सोचते हैं कि कैसे इन्होंने ड्रामा एनहांस किया, कैसे हर चीज को हैंडल किया, कैसे डायलॉग्स लिखे. वो तो आज भी हम मिलते हैं तो बस मैं तो हंसता. अब तो स्टैंड अप कॉमेडी भी करनी चाहिए लिखने के अलावा. तो आई एम हैप्पी इज हियर. और आई थिंक हम सब कह सकते हैं जैसे कि हमारे पास जावेद साहब हैं. हमारे पास जावेद, करेक्ट. वी वुड लाइक टू वेलकम जावेद साहब. और जावेद साहब ने एक बहुत कमाल की नज्म लिखी है इस जो ये पढ़ेंगे आज. जो नज्म जब मैंने सुनी तो मुझे लगा कि ये नज्म ही वजीर फिल्म है जो इन्होंने अभी मुझे सुनाई हाल में ही, मामी के दौरान हम लोग मिले महबूब स्टूडियो में.
वो नज्म भी मैं इनसे गुजारिश करूंगा कि ये जरूर आज आप सबको ट्रेलर रिलीज करने से पहले ये नज्म आपको जरूर सुनाए. शुक्रिया जावेद. थैंक यू वेरी मच. पहले तो मैं विनोद जी का, विजय जी का और राजू जी का शुक्रिया अदा करना चाहूंगा. आवाज आ रही है आपको? For this very kind and generous compliment, which in all honesty I don't deserve. Yes, tak to nahi. Ye sahi hai ki screenplay ek tarah se kehna chahiye ki blueprint hota hai film ka, lekin zahir hai ki wo kehte hain ghalib ki zuban mein qatre se guhar, guhar yani moti, dekhe kya guzre hai qatre se guhar hone tak. To wo bahut sari stage se jata hai और वो जंजीर ऐसी है कि उसमें कोई भी लिंक अगर वीक हो तो एज दे से इन इंग्लिश द स्ट्रॉन्गेस्ट चेन इज एज स्ट्रॉन्ग एज इट वीकेस्ट लिंक. तो वो चाहे डायरेक्टर हो या कैमरामैन हो या एडिटर हो या अल्टीमेटली सेंटर फॉरवर्ड टीम का जो होता है वो एक्टर होता है जो अल्टीमेटली गोल पास करके उसे दी जाती है डी में और वो किक करता है गोल में. तो कहीं भी अगर कोई कमी हो तो वो कमी दिखाई देती है. और कभी कभी होता है सही टीम बैठ जाती है, एक ऐसा प्रोड्यूसर जो तैयार है अच्छी फिल्म बनाने के लिए किसी भी कॉस्ट पे, ज्यादा नाक तोल के अच्छे काम नहीं होते हैं, थोड़ी सी दीवानगी, थोड़ा सा इरेशनल एटीट्यूड भी चाहिए होता है, जुनून जिसे कहते हैं. एक डायरेक्टर जो कॉन्ट्रीब्यूट कर रहा है, जो समझ रहा है और बात को आगे ले जा रहा है बजाय इसके कि उसे पीछे खींच रहा हो. एक एक्टर, मैं बहुत एक्टर को भी बहुत मानता हूं. ये ख्याल है, कुछ लोग ऐसा समझते हैं कि दी जाते पपेट्स के भैया आपने उन्हें वर्ड दे दिए, बता दिया जहां खड़ोगे वहां तक चलोगे, ये मूड है, ये डायलॉग है, बोल दो. मुझे ऐसा नहीं लगता. मुझे ऐसा लगता है कि वो डायरेक्टर हो जो कि कैमरा के सामने नहीं आ रहा या एक्टर हो जो कैमरा के सामने, उनके एस्थेटिक सेंस क्या है, उनकी अपब्रिंगिंग क्या है, उनकी सेंसिबिलिटी क्या है, सेंसिटिविटी क्या है, उनका टेस्ट क्या है लाइफ में, वो सब का सब फिल्म में दिखाई देता है. वो किस क्लास को बिलोंग करता है, वो डायरेक्टर आपको वो फिल्म आप बना रहे हो किसी भी सब्जेक्ट पे, मगर उसके अंदर कोई छोटापन अगर है, कोई मैल है, तो उस फिल्म में दिखेगा. अगर एक्टर जो है उसको आप कोई भी रोल दे दिए लेकिन उसमें सोफिस्टिकेशन नहीं है, वो नहीं दिखेगा. उसके अंदर सेंस ऑफ डिसेंसी कम है तो वो दिखाई देगा. ये पॉसिबल नहीं है, कोई भी डायलॉग उस क्रूडिटी को रोक नहीं पाएगा. तो अच्छी फिल्में जब बनती हैं तो कुछ ऊपर से नीचे तक सही पत्ते बैठ जाते हैं, कभी कभी होता है. मुझे खुशी कि हमारी जिंदगी में कई बार ऐसा हुआ. बाकी ये कि जहां तक ये क्लब का ताल्लुक है, मैं तो जिंदगी में कभी कोई मैंने स्क्रीन प्ले पे आज तक किताब नहीं पढ़ी, हाउ टू राइट ए स्क्रीन प्ले, मगर मैंने जिंदगी में भी कोई किताब नहीं पढ़ी हाउ टू लिव हैप्पीली. लेकिन फिर भी जिंदा हूं. You don't learn shooting by mail. You learn by doing it. वो ऐसा है कि स्विमिंग तो आपको पूल में उतर के जाती है, उससे पहले सीख लें फिर पूल में जाएंगे ऐसा नहीं होता है. तो जहां तक जो यकलव की बात है, यकलव ने तो अंगूठा काट के अपना दे दिया था, मगर ये दोनों तो ऐसी फिल्में बना रहे हैं तो मुझे ऐसा लगता है हर फिल्म मुझे अंगूठा दिखाती है. They are making such brilliant films. और मैं समझता हूँ ये एक ऐसी टीम है. एक बहुत एक्सप्लेनेशन आजकल दी जाती है, देखिए क्या है, बहुत डाइवर्ट हो गई है सोसाइटी. और वो पहले जमाने में था एक कुछ कॉमनैलिटी थी, अब नहीं रही है बिकॉज ऑफ इकोनॉमिकल, सोशियो इकोनॉमिकल, सोशियो पोलिटिकल रीजन एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ. तो इस वक्त एक फिल्म बनाना जो क्रॉस सेक्शन और सोसाइटी को लगे ठीक, मुश्किल है. भाई बड़े शहरों में हमारा एस्थेटिक सेंस और हमारी सेंसिबिलिटी उनसे मैच करती है, अब हमें क्या मालूम छोटे शहर में लोग अलग ही सोच रहे हैं. ये सब बहाने हैं और इन बहानों में कितना दम नहीं है इसका सबूत इन लोगों की फिल्में हैं. ये भी तो इसी वक्त में फिल्म बना रहे हैं. क्या वजह है कि इनकी फिल्म क्रॉस सेक्शन ऑफ सोसाइटी को अपील करती है, वो चाहे इंटेलेक्चुअल हो चाहे बहुत ही लेमैन हो. वो फिल्में जो हैं, चाहे थ्री इडियट्स हो या पन्ना भाई की फिल्में हो, किस तरह से दे आर ऑन द सेम पेज विद द होल सोसाइटी. एंड
If I may say so, they are the only ones. तो ये तो बहुत इज्जत की बात है और मैं तो ये मुझसे कह रहे हैं कि इन्होंने मुझसे सीखा है शायद कभी सीखा होगा लेकिन अब तो वक्त ये है कि मैं इनसे सीखूं और जरूरी है वो कोई भी जनरेशन जो अपनी अगली जनरेशन से नहीं सीख सकती वो ऑब्सोलीट हो जाती है ये ख्याल कि मैं किसी से पहले पैदा हुआ हूं इसलिए मुझ में ज्यादा अकल है तो फिर ये मुझे मानना पड़ेगा कि जितने लोग मुझसे पहले पैदा हुए थे उनमें मुझसे ज्यादा अकल है और ये मैं मानने को बिल्कुल तैयार हूं So, yes, to in all humility, one will have to accept that today's generation has some certain sensibility which we borrow from them or learn from them, that will be our wisdom. So, तो कोशिश करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त इनके साथ गुज़ारूँ अभी फिर कोशिश कर रहा हूँ कि एक दिन के लिए ले जाऊँ देखे कामयाब होता हूँ कि नहीं और बहुत मुबारकबाद मैंने इसके विदु जी वो kind enough to show me some 10-15 minutes of this film. Agar baki film uski 1/4 bhi achhi hai, to bhai kamal ki film. They were so brilliant, so well shot. Kaha hamare director sahab kahan baithe hain? I must congratulate you. Your work is brilliant. Aur kamal kar diya aapne. Baki baatein baad mein karenge. So, बहुत अमला और फरहान और मेरी थी बहुत अच्छा सबका ही साथ था तो मैं बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ और मुझे यकीन है ऐसा वो कहते हैं कि जो हांडी का एक ही चावल देखा जाता है कि गली के नहीं गली ये हांडी गली हुई है तो मुझे पॉइंट करना है दैट वी आर वेटिंग फॉर एन एक्सेप्शनली गुड फिल्म दैट विल परहैप्स फॉर 8th ऑफ So, let me be the first person to congratulate the team for the success of the film. Thank you. ऐसा होता है कि मदारी कहीं जाए तो उसे बिना तमाशे के नहीं छोड़ते वो तो दिखाना ही पड़ता है ये एक पोएम है जिसका टाइटल है ये खेल क्या है तो कहीं पता नहीं कैसे इत्तेफाक से क्या बात हो रही थी तो मैंने कहा कि वो चेस पे मैंने एक दो नज़में जिसमें मेटाफर चेस का लिया है एक नज़म है तो मैंने सुनाई विदु जी को इन्हें बहुत पसंद आई तो उन्होंने फौरन रिकॉर्ड कर ली फिर उनका ये कहा कि भाई ये तो ऐसी है कि जैसे लगता है कि मेरी फिल्म की कहानी आपने इसमें लिखी है तो चलिए इसमें जाहिर की बातें तो दूसरी हैं लेकिन वो चेस की दरिया कही ये खेल क्या है मेरे मुखालिफ ने चाल चल दी है और अब मेरी चाल के इंतजार में है मेरे मुखालिफ ने चाल चल दी है और अब मेरी चाल के इंतजार में है मगर मैं सबसे सफेद खानों सिया खानों में रखे काले सफेद मोहरों को देखता हूं मैं सोचता हूं ये मोहरे क्या है अगर मैं समझूं कि ये जो मोहरे हैं सिर्फ लकड़ी के हैं खिलौने हैं तो जीतना क्या है हारना क्या न ये जरूरी न वो है अगर खुशी है ना जीतने की ना हारने का ही कोई गम है तो खेल क्या मैं सोचता हूं जो खेलना है तो अपने दिल में यकीन कर लूं ये मोहरे सचमुच के बादशाह हो वजीर सचमुच के है प्यादे और इनके आगे है दुश्मनों की वो फौज रखती है जो कि मुझको तबाह करने के सारे मंसूबे सब इरादे मगर मैं ऐसा जो मान भी हूं तो सोचता हूं ये खेल कब है ये जंग है जिसको जीतना है ये जंग है जिसमें सब है जाए कोई ये कहता है जैसे मुझसे ये जंग भी है ये खेल भी है ये जंग है पर खिलाड़ियों की ये खेल है जंग की तरह का मैं सोचता हूं जो खेल है इसमें इस तरह का उसूल क्यों है कि कोई मोहरा रहे कि जाए मगर जो है बादशाह उस पर कभी कोई आंच भी ना आए वजीर ही को है बस इजाजत की जिस तरफ भी वो चाहे जाए मैं सोचता हूं कि खेल है इसमें इस तरह का उसूल क्यों है प्यादा जो अपने घर से निकले पलट के वापस मैं सोचता हूं अगर यही है उसूल तो फिर उसूल क्या है अगर यही है ये खेल तो फिर ये खेल क्या है मैं इन सवालों से जाने कब से उलझ रहा हूं मेरे मुखालिफ ने चाल चल दी है और अब मेरी चाल के इंतजार में